मैकेनिकल कीबोर्ड, वो भी सिर्फ 3 से 4 हज़ार में, कैसे हो सकता है? हाँ हो सकता है, और मैं ले आ चुका हूँ आप लोगों के लिए 3 मैकेनिकल कीबोर्ड, वो भी सिर्फ 3 से 4 हज़ार के अंदर। पहला है रेड ड्रैगन का K552W जो 60% मैकेनिकल कीबोर्ड है और ये ब्लूटूथ के अंदर नहीं आता। और दूसरा है कॉस्मिक बाइट का फैंटम कीबोर्ड जो ब्लूटूथ के साथ आता है और ये रेड स्विच के साथ भी आता है। तीसरा है ज़ेब्रोनिक्स का ज़ेब निंजा मैक्स कीबोर्ड जो आपका ब्लूटूथ के साथ भी आता है और रेड स्विच के साथ भी आता है, और जो साउंड आता है ना टक टक करके, हाय मज़े ही आ जाते हैं।